हमारे पास बहुत सारे ऐसे पेरेंट्स आते हैं जो बोलते हैं कि सर मेरा बच्चा जब रात को सोता है तो दांत को कट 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 करता है, या तो दांत को दबा के ऐसे जोर से आवाज करता है, या तो कई बार दांत को घिसने की या दबाने की आवाज आती है। तो ये क्यों होता है? कई पेरेंट्स हमसे ये बोलते हैं कि सर शायद इसको पेट में कीड़े हो गए, इस वजह से ऐसा होता है। कई पेरेंट्स हमको ये बोलते हैं कि सर इसको शायद दांत में कैल्शियम की खामी हो गई, इस वजह से ऐसा होता है। तो इसका सही रीजन क्या है और इसको कैसे ठीक करें? जी हाँ दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर मनोहर गोस्वामी, पीडियाट्रिशियन और आपका बच्चा डॉक्टर। एक बार फिर आज एक नई वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ, और आपको कुछ नया सिखाने के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। आपके पास फेसबुक है, व्हाट्सएप है, इंस्टाग्राम है, आप बहुत सारे कॉमेडी वीडियो, मीम्स वीडियो, म्यूजिकल वीडियो शेयर करते हैं। थोड़ी सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो भी शेयर कर दीजिए, जिससे मेरी ये इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके और मैं उसकी हेल्प कर सकूँ। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखना आपको पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। तो पहले बात करते हैं ऐसा होता है क्यों। सबसे पहले, अगर बच्चे को किसी तरह का एंजाइटी है, स्ट्रेस है, तो ये होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। बच्चे को एंजाइटी और स्ट्रेस क्यों होगा? जी हाँ, बहुत सारी एंजाइटी और स्ट्रेस हो सकती है। अगर बच्चे को स्कूल में कोई दिक्कत है, अगर फैमिली में कोई दिक्कत है, अगर बच्चे का किसी और बच्चे के साथ झगड़ा हो गया है, तो बच्चे के अंदर एक इंटरनल एंजाइटी और एंगर रहता है। इस वजह से वो दिन के टाइम पे वो एंगर एक्सप्रेस नहीं कर पाता है, जिस वजह से वो रात को करता है। इस वजह से उसकी दांत क्लेंचिंग होते हैं और दांत कटकटाता है। तो खास करके ऐसे बच्चे जिसमें कोई एंजाइटी है या एंगर है, ऐसे बच्चों में रात में होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। दूसरा रीजन है, ऐसे बच्चे जो ज्यादा हाइपर एक्टिव, जिद्दी चाइल्ड होते हैं, ऐसे बच्चों में होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तीसरा होता है एक्सेसिव स्क्रीन टाइम। आजकल के बच्चे बहुत सारा अपना टाइम मोबाइल पे या टीवी देखने में बिताते हैं। कोई अगर उसने हॉरर मूवी देख ली, या तो कोई ऐसा भी कार्टून देख लिया जिसमें थोड़ी फाइट हो, जिसमें थोड़ा एंगर हो, स्ट्रेस हो, ऐसी चीजें देखने से दिन में तो फर्क नहीं पड़ता है, बट वो जो इफेक्ट है, वो जो इमोशन है, वो बच्चे के ब्रेन में रह जाता है। अब वो इमोशन बच्चा बाहर कैसे निकाले? फिर रात को उसका ब्रेन हाइपर एक्टिव हो जाता है, जिस वजह से वो उसकी जो एंगर, उसके अंदर की जो हाइपर रिएक्टिविटी होती है, उसका एंगर है, वो रात को बाहर निकलता है। और उस वजह से बच्चे दांत को क्लींच करते हैं, ग्राइंडिंग करते हैं, या तो कट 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 जैसी आवाज आती है। और आखिरी प्रॉब्लम हो सकता है स्ट्रक्चर प्रॉब्लम। जी हाँ दोस्तों, बच्चों के टीथ में कोई मिसअलाइनमेंट होता है, जैसे कोई दांत आगे पीछे होना, कोई एक दांत गिर गया हो, या कोई टीथ रिलेटेड प्रॉब्लम होता है, डेंटल कैरीज होना, डेंटल मिसअलाइनमेंट होना। इस प्रॉब्लम की वजह से भी बच्चे रात को क्लेंचिंग, ब्रुक्सिज्म या तो ऐसे ग्राइंडिंग कर सकते हैं। अब हमने समझ तो लिया कि बच्चा ऐसा क्यों करते हैं, बट इसको ठीक कैसे करें? कौन सी दवाई दे, क्या करे ताकि ये ना? अगर आपने इसके पीछे का कारण आइडेंटिफाई कर लिया तो इसको ठीक करना भी बहुत आसान है। तो सबसे पहले बात करते हैं, बच्चे का स्क्रीन टाइम आपको कम करना है। अगर बच्चा ज्यादा टीवी देखता है, मोबाइल देखता है, तो जितना हो सके उतना कम करना है। दूसरा, आपको ये चेक करना है कि क्या बच्चे को किसी तरह का स्ट्रेस या एंजाइटी तो नहीं। अगर है तो उसको आप आइडेंटिफाई करिए और उसको ठीक करने की कोशिश करिए, तो ये प्रॉब्लम अपने आप ठीक हो जाए। तीसरा है गुड हाइजीन एंड गुड स्लीप रूटीन। आपको बच्चे को जितना हो सके उतना जल्दी सुलाना है, ताकि बच्चा अच्छी नींद ले सके। अगर बच्चा अच्छी नींद नहीं ले पाएगा तो उसका स्ट्रेस और एंजाइटी लेवल और बढ़ जाएगा, और ये होने के बढ़ जाते हैं। अगर बच्चे का दांत के अंदर कोई प्रॉब्लम है, उसको डेंटल कैरी से दांत कोई आगे पीछे है, कोई दांत गिर गया है, आधा गिर गया, कोई दांत का प्रॉब्लम है, तो आपको अपने बच्चे के डेंटिस्ट को एक बार दिखाना चाहिए। कई बार उसके डेंटल कवर भी आते हैं, आप वो भी बनवा सकते हैं, जिससे ये जो क्लींचिंग और ग्राइंडिंग होने की संभावना काफी हद तक कम हो जाती है। कुछ बच्चों में हमने ये देखा है कि जो बच्चे माउथ ब्रीदिंग करते हैं, नेजल ब्लॉकेज होता है, खास करके बार बार सर्दी खांसी होना, या तो एडिनोइड हाइपरट्रोफी होना, जिस वजह से नाक बंद रहता है, एलर्जी की वजह से, सर्दी की वजह से, या तो एडिनोइड हाइपरट्रोफी की वजह से, जिस वजह से अगर बच्चे का नाक बंद रहता है, बच्चा मुंह से सांस लेता है, ऐसे बच्चों में भी ये देखा गया है। तो अगर आप वो प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तो दांत किटकिटाना भी अपने आप हो जाएगा। तो अगर आपको लगता है कि आपके बच्चे को ये प्रॉब्लम है, तो ये सब चीजें आपको आइडेंटिफाई करनी पड़ेगी। या तो आप अपने बच्चे के डॉक्टर को भी दिखा सकते हैं, या तो आप अपने पीडियाट्रिक डेंटिस्ट को भी दिखा सकते हैं। तो फिर कई लोग ऐसा क्यों बोलते हैं कि अगर पेट में कीड़े होते हैं या तो कैल्शियम की खामी होती है तो इस वजह से भी ऐसा होता है?
हमारे इंडिया में छोटे बच्चों में पेट में कीड़े और वर्म्स होना, उसकी वजह से कैल्शियम की खामी होना और आयरन की खामी होना, ये बहुत कॉमन है। तो ऐसा देखा गया है कि जो बच्चे में आयरन कैल्शियम की खामी होती है, ऐसे बच्चों में ये ज़्यादा होता है। हाँ, अगर आपको लगता है कि आपके बच्चों को इस तरह की प्रॉब्लम है तो आप एक बार उसको पेट के कीड़े की दवाई दे सकते हैं। अगर आपको लगता है कि उसका हीमोग्लोबिन और आयरन कम है तो उसकी आयरन और कैल्शियम की दवाई भी आप स्टार्ट कर सकते हैं, इससे फायदा होता है। पर बेसिकली आपको इसके पीछे का कोज आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, तभी आप इसको जड़ से ठीक कर सकते हैं। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आज के लिए बस इतना, फिर मिलूंगा एक नई वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक खुश रहे, हेल्दी रहे, अपने बच्चों का ध्यान रखें। मैं हूँ डॉक्टर मनोहर गोस्वामी, पीडियाट्रिशियन और आपका बच्चों का